मशीन स्टार्ट नहीं हो रही। अक्सर लोग बैटरी या इंजन को ब्लेम करते हैं, लेकिन असल मसला ये छोटी सी चीज होती है। ये है फ्यूल शट ऑफ सोलेनॉइड। अगर ये वीक या फेल हो जाए तो डीजल फ्लो ही बंद हो जाता है और मशीन स्टार्ट नहीं होती। Hyundai 440, DX 140 और Solar 130-3 के लिए ये पार्ट अवेलेबल है। इसी तरह जॉयस्टिक लेवर डैमेज हो जाए तो मशीन का कंट्रोल स्लो हो जाता है और ब्रेक वाल्व वीक हो जाए तो सेफ्टी रिस्क बन जाता है। गियर्स कट पर हर मॉडल के पार्ट्स रेडी स्टॉक में अवेलेबल है। अगर आप अपनी मशीन को डाउन टाइम से बचाना चाहते हैं तो अभी व्हाट्सएप करें। डिलीवरी पूरे पाकिस्तान में। और हमारी आईडी को फॉलो करना ना भूलें।